अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जी आज हम दिखा रहे हैं आपको मौसम की कुछ सूरत हाल। बादल बने हुए हैं और तेज़ी से आ रहे हैं। बारिश भी आज खूब होने वाली है ऐसा लग रहा है। तो जी गर्मी का ज़ोर टूट गया है। ब्लैक क्लाउड्स हर तरफ छाने वाले हैं। अभी थोड़े से नज़र आ रहे हैं अभी, लेकिन बहुत तेज़ी से आ रहे हैं। सूरज बादलों में छुप गया है। हवा चलना शुरू हो गई है। तेज़ हवा चल रही है। बादल हर तरफ छा गए हैं। इतने ब्लैक क्लाउड्स हैं। ये देखें कितने खौफनाक लग रहे हैं बादल। तो जी व्यूअर्स, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कहाँ कहाँ पे हो रही है बारिश। हमारे गांव में तो ये सूरत हाल है। हवा बहुत ज़ोर से चल रही है। गर्मी का ज़ोर टूटा है तो चरिंद परिंद हर चीज़ खुश नज़र आ रही है। तो जी व्यूअर्स, साथ साथ ईद की तैयारियां भी चल रही हैं। आप लोग भी तैयारियां कर रहे होंगे, हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। मेरी बिटिया भी बहुत एक्साइटेड है ईद का सामान लेकर। तो जो उसके हेयर बैंड्स और कैचर चुटिया वगैरह, चूड़ियाँ, मेहंदी उसके बाबा लेके आए हैं, तो वो बहुत एक्साइटेड थी और कह रही थी वीडियो बनाओ मेरी। तो जी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन को प्रेस किया करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंचे। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो और मैं अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूं। तो जी मेरी मानो बिल्ली की शॉपिंग भी देख लिया आपने। अभी कुछ सामान लेना है, सुबह लिस्ट बन रही थी। बारिश आना शुरू हो गई है। बाहर बहुत बादल गरज रहे हैं। बारिश स्टार्ट हो गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। अल्लाह हाफिज़।